दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ अपच और खट्टी डकार की समस्या को ठीक करने का घरेलू उपाय। भोजन करने के बाद डकार आना एक आम बात होती है, मगर खट्टी डकार आने पर कई बार दूसरों के सामने शर्मिंदगी का सामना भी करना पड़ता है। बार बार डकार आने की समस्या को बर्पिंग भी कहा जाता है, जो कि पाचन क्रिया में गड़बड़ी, पेट दर्द, गैस के कारण होती है। इसके अलावा डाइजेशन के लिए जरूरी एंजाइम कम पड़ जाते हैं, तब भी यह समस्या हो जाती है। तो आइए बिना किसी देरी के जानते हैं खट्टी डकार और बदहजमी की समस्या को ठीक करने का रामबाण घरेलू उपाय। इसके लिए सबसे पहले हमें लेना है 1 चम्मच अजवाइन। यह आपको किसी भी पंसारी की दुकान से आसानी से मिल जाएगी। तो ये देखिए दोस्तों, कुछ इस प्रकार से हमने 1 चम्मच अजवाइन का ले लिया है। फिर इसके बाद आपने लेना है आधा चम्मच काला नमक, और यह भी हमें इस अजवाइन में डाल लेना है। अब आपने इन दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेनी है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और आपका ये अपच और खट्टी डकार की समस्या को ठीक करने का घरेलू नुस्खा तैयार हो चुका है। अब जानते हैं कि हमें इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों, ये जो नुस्खा हमने तैयार किया है, आपने इसे चबा चबा कर खा लेना है। सुबह के समय आपने इसका सेवन करना है, यानी इसे अच्छी तरह से चबा चबा कर खाना है और ऊपर से 1 गिलास ताजा पानी पी लेना है। इसका सेवन करने के तुरंत बाद ही आपकी अपच और खट्टी डकार की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। लेकिन फिर भी आपने इसका सेवन 3 से 4 दिन तक लगातार जरूर करना है। दोस्तों, यह नुस्खा बहुत ही असरदार है आपकी अपच और खट्टी डकार की समस्या को ठीक करने के लिए। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी, प्लीज हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और ऐसी ही नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।